देखते ही देखते आज 10 दिन पूरे हो गए। हमारे चूजे अब छोटे पक्षियों की तरह दिखने लगे हैं और इनकी ग्रोथ शानदार है। आज हम चेक कर रहे हैं इनका बॉडी वेट। 10वें दिन का सही वजन ही बताता है कि आपका फीड और मैनेजमेंट कितना असरदार है। साथ ही चूजों की लंबाई के हिसाब से हमने ड्रिंकर और फीडर की ऊंचाई भी बढ़ा दी है ताकि दाना बर्बाद न हो और सफाई बनी रहे। 10 दिन का सफर सफल रहा। आगे की ट्रेनिंग के लिए सब्सक्राइब करना न भूलें।